बिहार बीजेपी चुनाव समिति की बैठक में 60 सीटों पर हुआ मंथन। दूसरे दिन भी उम्मीदवारों पर होगी चर्चा। तो चुनावी घोषणा पत्र बनाने के लिए आज बीजेपी सुझाव अभियान की करेगी शुरुआत। चुनाव आयोग की टीम के बिहार दौरे का दूसरा दिन। सीईसी ज्ञानेश कुमार आज राज्य के चुनाव अधिकारी, मुख्य सचिव और डीजीपी समेत दूसरे वरिष्ठ अधिकारियों के साथ करेंगे बैठक। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के सरक्रीक पर दिए बयान के बाद खौफ में पाकिस्तान। आनन फानन में पाकिस्तानी नौसेना की कराची बंदरगाह के पास अरब सागर में मिसाइल फायरिंग ड्रिल की तैयारी। कफ सिरप से 16 बच्चों की मौत के बाद एक्शन। एमपी, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में कोल्ड ड्रिंक सिरप पर बैन। छिंदवाड़ा में दवा कंपनी के खिलाफ केस दर्ज। दवाई लिखने वाला एक डॉक्टर अरेस्ट। यूपी के बहराइच में आदमखोर भेड़िए का खौफ। भेड़िए ने फिर बोला हमला। 2 लोग गंभीर रूप से घायल।